चलिए देखिए, ये रहा ब्लैक पेपर पाउडर। मुझे छींक भी आ रही है और मुझे हिचकी भी आ रही स्टार्ट हो गई। ऐसा नहीं है कि बहुत तेज तेज हिचकी आ रही है, अभी थोड़ी हल्की हल्की सी स्टार्ट हुई है। छींक भी आ रही है कि खुली हुई ना बॉटल, इसीलिए। बहुत ही भी है। मैं थोड़ा सा क्लोज़ कर लेती हूँ कैमरा ताकि क्लोज़ दिखाई दे, क्योंकि मुझे कट नहीं लगाना है वीडियो में। तो ये देखिए, तो अभी तो 3 मिनट भी नहीं हुए, इतनी ज़्यादा मुझे हिचकी आ रही है। मैं देखिए खा रही हूँ मैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि मैं चला रही हूँ। देखिए हिचकी अभी ब्रेक ले लेके आ रही है, आई थिंक। ये बिल्कुल रियल है, ऐसा नहीं कि मैं लंबी लंबी हिचकी ले रही हूँ और झूठी ले रही हूँ। मुझे हिचकी इतनी आ रही है ना, मैं ब्लैक पेपर स्मेल ही नहीं कर पा रही हूँ। मेरी बैंड बजी हुई है इस टाइम, और ज़्यादा तीखी है ये। देखिए वैसे काली मिर्च इतनी तीखी होती नहीं है, लेकिन क्या होता है ना कि जो मार्केट की मिर्च होती है ना, उसमें ना पता नहीं क्या क्या मिला देते हैं। मैं स्मेल ही नहीं कर पा रही, इसलिए मुझे स्नीज़ नहीं आ पा रही है, क्योंकि मुझे हिचकी इतनी आ रही है कि एक तरफ मेरा कॉन्सेंट्रेट हो रहा है सिर्फ हिचकी के ऊपर, तो स्मेल नहीं कर पा रही हूँ मैं। मुझे नहीं लगता कि ग्रीन चिली का नंबर भी आ पाएगा। और ये 10 मिनट्स का मैं पक्का करूँगी कंप्लीट, लेकिन आप लोग भी पूरी वीडियो देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को बीच में छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं हम लोग। बहुत खाली है, आधी वीडियो मेरी हो गई कंप्लीट, मुझे इसे सिर्फ स्मेल करना है। स्मेल तो मैं तब करूँगी जब मेरी हिचकियाँ कम होंगी।
आते रह जाती है, सॉरी, चीख। चलिए इससे ट्राई करते हैं। इसको दोनों तरफ से इस बार मैंने बिल्कुल पानी पिया है। लास्ट टाइम मैंने पानी पी लिया था, ये बहुत ज़्यादा तीखा था। सर घूम रहा है। हरी मिर्च से ट्राई करते हैं। ठीक से तो मेरा ना और ज़्यादा हो गया है कंटाधार। इसको खाते हैं। मैं देख रही हूँ कि कब टाइमिंग कंप्लीट हो और मैं पानी पीऊँ। एक बार मुझे इसकी स्टार्ट होती है तो फिर बस रुकती नहीं, कंटिन्यूसली होती जाती है। अभी थोड़ी सी फ्रिक्वेंसी जो है वो कम हो गई है हिचकियों की, क्योंकि ना मैं नहीं खा रही हूँ मिर्ची, इसलिए। ऑल्सो मुझे बर्ड चैलेंज की भी रिक्वेस्ट आ रखी है स्प्राइट से, तो वो भी मैं करूँगी। लेकिन आप अगर चैलेंजेस वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ आप क्लीनिंग वीडियो भी देखा करिए, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं। उस पर काफ़ी सारी मैं आपको टिप्स बताती हूँ। जो डोमेस्टिक वीमेंस हैं उनको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी इससे, तो आप लोग वो भी चेकआउट करा करिए, ओके। ऑल्सो मैं ब्लॉग्स भी डालती हूँ, जो कोई फेस्टिवल होता है या जो कोई स्पेशल ओकेजन होता है, तो आप लोग वो भी चेकआउट करिएगा। डेली व्लॉग्स मेरी प्लेलिस्ट पर आपको मिल जाएंगे मेरे व्लॉग्स। और माई ससुराल व्लॉग्स करके मैंने अलग से प्लेलिस्ट भी बना की है, उस पर भी आपको मिल जाएंगे। ऑल इज़ वेल, ऑल इज़ वेल। तो स्नीजिंग और हिकअप्स दोनों चैलेंजेस मैंने कर लिए हैं कंप्लीट यहाँ। और मैं ये हरी वाली ब्लैक वाली से भी ज़्यादा तीखी थी, क्योंकि ब्लैक पेपर इतनी तीखी नहीं होती है, लेकिन ये थोड़ी सी तीखी थी। मैं वैसे भी तीखा नहीं खाती, तो मुझे आ गई थी हिकअप्स, तो इसलिए जो ब्लैक वाली और ग्रीन वाली मिल के ना कुछ ज़्यादा ही हिचके आ रही है मुझे, इसलिए। तो ये वीडियो चलिए मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मैंने 10 मिनट्स का अपना कंप्लीट कर लिया है। चल कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइए कमेंट करके। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे वीडियो के साथ, जिसे पानी पीऊँगी। चलिए घर पर रहिए, सेफ रहिए।